अब राष्ट्रगान शुरू करेंगे राष्ट्रगान में जय हे जय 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 हे भारत माता की भारत माता की बंदे बंदे हमारे जितने भी मेहमान आए हैं उनका मैं दी मुक्ति दिन मना रहे हैं ये हमारा त्रेस का मुक्ति दिन है इस अवसर पर हमारे बीच में हमारे बेन टंडल जी का स्वागत करने में फाल्गुनी टेलर को आमंत्रित करता हूं फाल्गुनी हमारे प्रदेश सचिव बात बात अगर किसी का अगर नाम रह गया है तो उस मुझे सभा करें क्योंकि कुछ ऐसे नाम हो जाते हैं कि आज के कार्यक्रम में उसी संग आते हैं तो अगर कार्यक्रम की शुरुआत तो करने जा रहे हैं प्रदेश सचिव जिग्नेश भाई पटेल जी को आमंत्रित करता हूं कि वो आज के हमारे कार्यक्रम के अनुरूप से हमको संबोधित करेंगे सबसे सब पहले आप सभी को 19 दिसंबर की ढेर सारी शुभकामनाएं साल 1961 ये भारत के इतिहास में बड़ा ही ऐतिहासिक साल माना जाता है क्योंकि इस साल दमन और दीव का विलय भारत में हुआ था चार सौ पचास साल से पुर्तगाली पुर्तगाली के शासन में दमन और दीव दबा हुआ था ब्रिटिश और फ्रांस सरकार का जो अपनी वैशिक अधिकार था उस अधिकार को खत्म होने के बाद भी पुर्तगाली उसे छोड़ने का नाम नहीं ले रहे थे समय समय पर सरकार दमन दीव को आसाद करने की मांग कर रहे थे लेकिन उस मांग को पुर्तगाली ठुकरा दे रहे थे दोस्तों इसी वजह से ऑपरेशन विजय शुरू हुआ ऑपरेशन विजय इस ऑपरेशन के तहत सेना की एक छोटी सी टुकड़ी दमन और दीव में भेजी गई 18 दिसंबर दिसंबर से पहले अठारह दिसंबर को इस ऑपरेशन की शुरुआत हुई छत्तीस घंटे तक यह ऑपरेशन चला छत्तीस घंटे तक हवाई समुद्री और जमीनी हमले किए गए इस हमले में बहुत कुछ हुआ जिसके बाद कुछ ही घंटे के भीतर प्रत्युबली ने बिना किसी शर्त के अपने घुटने टेक दिए तो वह भारत का हो गया दोस्तों आज का दिन हमारे लिए बहुत बड़ा दिन है आज खुशी मनाने का दिन है आज के दिन में सभी हमारे फ्रीडम फाइटर को कोटि कोटि नमन करता हूं क्योंकि माननीय प्रधानमंत्री जी ने हमें नया प्रदेश दिया है मेरे प्रदेश मैं आप ये प्रदेश की बात करूं तो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और माननीय प्रशासक प्रफुल्ल पटेल जी के मार्गदर्शन में हमें नया प्रदेश मिला है मैं आपको बताना चाहता हूं हमारे दमन दीव का विकास हुआ है दोस्तों मैं आप सभी से चाहता हूँ माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का और माननीय प्रशासक प्रफुल पटेल जी का जोरदार आभार मान है बहुत बहुत धन्यवाद हमारे प्रदेश सचिव जिग्नेश भाई हमारे युवा नेता नमस्कार मित्रों હું નીરવ ભટ્ટ જનમંચ ન્યૂઝ ચેનલને આર્થિક મદદ થાય તે માટે હવે સબસ્ક્રાઇબની સાથે સાથે તેવી જ બાજુમાં જોઈન બટન આવ્યું છે તો દર્શક મિત્રોને અપીલ કરવામાં આવે છે અને વિનંતી કરવામાં આવે છે કે જોઈન બટન દબાવી તેમાં ચાર ઓપ્શન છે ચાર ઓપ્શન તમે માસિક આર્થિક મદદ જનમંચને આપી શકો છો તમે મેમ્બરશિપ લઈને આર્થિક મદદ મળે તો જનમંચ હાથ મજબૂત થઈ શકે અને અમે પણ આ રીતે અવિરત સમાચાર આપી શકીએ દમણમાં પ્રખ્યાત પ્લાયવુડ જે છેલ્લા વીસ વર્ષથી મોટી દમણ માં કાર્યરત છે જ્યાં તમને વેલ સ્ટાઇલ વેર બાથ ફેન્સી એન્ડ એક્સેસરીઝ પીવીસી પાઇપ ફિટીંગ ગંગા કંપનીની ડીલરશીપ મેળવી છે જેથી વાપી સુધી જવાની જરૂર નથી તમામ આઈટમ વ્યાજબી ભાવે દમણ માં જ મળી રહેશે પ્લમ્બિંગ માટે કામદાર ઉપલબ્ધ સરનામું